बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। बदलते मौसम में ये ख़ास रेमेडी मैं अपने बहन भाइयों के लिए लेकर आई हूँ, क्योंकि ये बदलता मौसम अपने साथ बहुत सारे जर्म्स, बहुत सारी बीमारियाँ, गले की बीमारियाँ इससे जन्म लेती हैं। और नज़ला ज़ुकाम खांसी तो हर किसी को ये शिकायत है, गले में खराश, गले में बलगम, रेशा, गले का खुश्क हो जाना है। ये सब बीमारियों का आज मैं आपको ज़बरदस्त सी रेमेडी दूंगी, जिसको आप घर में चंद चीज़ों से बना सकते हैं। बहुत आसान रेसिपी है, टेस्ट में भी ये बहुत अच्छी है कि बच्चे इसको शौक से खाएंगे कैंडी समझकर। तो सिंपल तरीके से तैयार की जाती है। 1 इंच का अदरक का टुकड़ा है, जिससे आज मैं आपको ये रेमेडी बताऊंगी। तो आइए चलते हैं आज की ये रेसिपी को शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह करके। मैंने लिया है 1 इंच का टुकड़ा अदरक का। ये देखिए आपके सामने, इसको मैंने छील लिया है। और कितना लेना है आपने, ये हमारा जो अंगूठा है, ये देखिए इस हिसाब से आपने इसको इस साइज़ में ले लेना है, इतना। तो अब इसको हम कद्दूकश करते हैं। सबसे पहले हम इसकी तैयारी कर लेते हैं। बहुत चंद चीज़ों से ये बनेगी। कौन कौन सी चीज़ें जाएंगी, ये काला नमक इसके अंदर जाएगा, थोड़ी सी हल्दी जाएगी, काली मिर्च जाएगी, चीनी जाएगी। आपको मैं आगे चल के ये सारी रेसिपी बताती हूँ कि किस तरीके से हमने इसको तैयार करना है। अब सबसे पहले हम एक बोल लेंगे। इस तरीके से आप लोग कोई सा भी कद्दूकश ले लें, बारीक वाला। ये देखिए, अब इसको हमने बारीक बारीक कद्दूकश कर लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने निकालना है इसका रस। आप लोग किसी भी तरीके से इसका रस निकाल लें। हमें चाहिए एक अदरक का रस, जूस इसका। आपके पास कोई भी तरीका है, आप इस तरीके से इसका जूस निकाल सकते हैं। इसको पीस कर भी निकाल सकते हैं, बस इस तरीके से। देखिए, अब इसको मैं अच्छे तरीके से पीस लूँगी, कद्दूकश कर लूँगी, या कुंडी में भी आप पीस सकते हैं। पीस कर इसको किसी कपड़े में या छलनी में डालकर इसका रस निकाल लें। सबसे मेन चीज़ अदरक जो है, इससे बहुत ज़्यादा हमारे गले की जो बीमारियाँ हैं, पेट की बीमारियाँ हैं, हर तरीके से ये फ़ायदेमंद है। सबको पता है इसके फ़ायदे। तो देखिए, अब इसको मैं अच्छे तरीके से कद्दूकश कर लेती हूँ, फिर इसका रस निकालते हैं। आगे इसका जितना भी तरीका है मैं आपको बता देती हूँ जल्दी से। ये देखिए, इसका मैंने पल्प जो है रख लिया है। अब इसका हमने रस निकालना है। आप लोग किसी छन्नी की मदद से, चाय वाली छन्नी है जो पोनी, उसकी मदद से भी इसको निकाल सकते हैं। हाथ में अगर हाथ साफ़ है उस हिसाब से भी आप लोग निकाल सकते हैं। मैं आपको तरीका बता रही हूँ ताकि सबको आसान रेसिपी लगे और सब आसानी से ये रेमेडी घर में बनाए। इंशाल्लाह आपको इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। और सबसे आसान तरीका मैं आपको ये देखिए बता रही हूँ। इस तरीके से हमें 1 चम्मच इसका रस का चाहिए, और ये बिल्कुल परफेक्ट तरीका है। और बाकी जो इसका ये देखिए गूदा है, इसको आप लोग सालन में डाल सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं है। तो बस देखिए, ये हमारा जो रस है वो निकल चुका है। अब इसको साइड पे रखते हैं, रेसिपी शुरू करते हैं। अब हमने एक पैन ले लिया या कोई पतीली ले लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए, इस पतीली के अंदर मैंने आधा कप पानी का डाल दिया। ये छोटे वाला कप है, आप लोग जो आपके पास रेगुलर कप है वो डाल दें इसके अंदर। पूरा फुल भर के नहीं डालना, तकरीबन पौना कप या आधा कप डाल दें। अब पानी हमने इसके अंदर डाल दिया। पानी के बाद इसके अंदर हम डालेंगे चीनी। चीनी भी हम डालेंगे 1 कप का चौथाई हिस्सा। ये देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीसरा हिस्सा हमने चीनी का डालना है, फुल कप नहीं डालना। आधा कप पानी का लिया है और तीसरा हिस्सा, इसका चौथाई हिस्सा मैंने लिया है चीनी का। अब इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, चीनी को और इसको। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे अदरक, जिसका हमने रस निकाल के रखा हुआ था, पानी अदरक का। और बहुत अच्छी रेमेडी है ये, इम्यूनिटी सिस्टम को ये ठीक करता है। अदरक जो है, अदरक के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। अल्लाह पाक ने इसमें बहुत ज़्यादा शिफा रखी हुई है। ये हमारे गले की बीमारियों को बहुत ज़्यादा ठीक करता है। ये देखिए, अब इसके अंदर हमने 1 चम्मच भर के मैंने अदरक का डाल दिया है। अब इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे हमने इसको पकाना है। बहुत तेज़ आंच पे इसका शीरा नहीं तैयार करना। आप लोग रेसिपी को पूरा देखिएगा, स्किप कोई पार्ट नहीं करना, क्योंकि आप ये रेसिपी बहुत ज़्यादा आपके काम आने वाली है। एक बार आप लोग ये बनाएंगे, सर्दियों में आपको गले की खराश, बहुत सारी ये नज़ले ज़ुकाम की बीमारी जो है, आपको इससे बहुत ज़्यादा निजात मिलेगी इंशाल्लाह। बहुत ज़्यादा आपको इससे फ़ायदा होगा। तो अभी तक मेरे बहन भाइयों ने चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दे। साथ बेल का बटन है वो भी प्रेस करें। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर किया करें, शेयर भी किया करें अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में। और इसको मज़ीद फ़ायदेमंद बनाने के लिए अब इसके अंदर हम और कौन कौन सी चीज़ ऐड करेंगे, तो देखते रहे वीडियो को आप लोग इसी तरीके से। अगर कोई भी पार्ट मिस करेंगे तो आपका जो रेसिपी है बहुत ज़्यादा ख़राब होगी और कोई आपको फ़ायदा नहीं होगा इसका।
देखिए हमारा शीरा पकना शुरू हो चुका है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे 1 पिंच यानी कि 1 चुटकी हल्दी की डालेंगे। हल्दी जो है वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, आप सबको ही पता है, ज़ख्मों को दूर करती है, ये एंटीबैक्टीरियल चीज़ है ये। और 1 चुटकी हम डालेंगे इसके अंदर कुटी हुई फ्रेश काली मिर्च है। काली मिर्च का भी सब मेरे बहन भाई जानते हैं, इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। और 1 ही चुटकी, हम 1 से 2 चुटकी फ्लेवर के लिए हम इसके अंदर डालेंगे काला नमक। ये देखिए सिंपल चीज़ें हमारे घर में मौजूद है, हम इन्हीं चीज़ों से अपने बच्चों को भी बनाकर दें, खुद भी खाएं। गले में पेन हो, कोई भी गला खुश्क हो, क्योंकि सर्दियां आ रही हैं, मौसम चेंज हो रहा है, तो हर किसी को ये शिकायत है, हर घर में ये प्रॉब्लम है। आप लोग थोड़ी सी चीज़ों से ये बनाएं और फ़ायदा इसको दें, अपने घर वालों को भी दवाइयों से छुटकारा हासिल करें। और ये घर की रेमेडी आप लोग ज़रूर बनाएं। मुझे आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है, ये रेमेडी बनाएं, बनाकर इस्तेमाल करें, फिर आप मुझे बताएं ज़रूर। इंशाल्लाह इससे आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ़ मिलेगा। अब हमने लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको पकाना है, बहुत तेज़ आंच पे नहीं पकाना, पकते रहने देंगे। ये देखिए जब तक कि इसकी 1 तार 2 तार मैं आपको चेक करवाऊँगी कि क्रिस्टलाइज ना हो जाए ये। अब देखिए जो हमारा शीरा है वो तैयार हो रहा है, पकना शुरू हो चुका है, अच्छे तरीके से इसके बबल्स भी बन रहे हैं। अब हम चेक करते जाएंगे, 1-2 बार चेक करेंगे कि इसका तार बनी है या नहीं। मैं आपको चेक करवाती हूँ किस तरीके से हमने इसको चेक करना है। थोड़ी सी मेहनत से हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आप लोग इसको बनाकर रख सकते हैं ज़्यादा मिकदार में भी, इसी क्वांटिटी को आप लोग बढ़ा सकते हैं अगर आपने बहुत ज़्यादा मिकदार में बनाना है। ये देखिए 1 कटोरी में हम पानी लेंगे और इस तरीके से हम इसको डालकर चेक करेंगे। ये देखिए अभी ये बिल्कुल इसकी जो शीरा जो है तैयार नहीं हुआ, क्योंकि ये फैल चुका है, मेल्ट हो गया है। अभी हम इसको और बनाएंगे, हमें पकाने की और ज़रूरत है। अच्छे तरीके से इसकी हमने तार बनानी है जब तक इस क्रिस्टलाइज ना हो जाए। तो बस इसको अभी थोड़ी देर हम और पकाएंगे। बस आपने इसको हल्की आंच पे पकाना है ताकि इसका सारी चीज़ों का जो टेस्ट है वो इन्हेंस हो, इसके अंदर निकले। और आप लोग ये भी बताया करें, जितने मेरे बहन भाई देख रहे हैं मेरी वीडियो को, कि पाकिस्तान से देख रहे हैं, पाकिस्तान से बाहर किसी भी कंट्री से देखते हैं, या पाकिस्तान के किस शहर से देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा खुशी होती है जब आप लोग मेरी वीडियो को देखते हैं, कमेंट अच्छे अच्छे करते हैं, वीडियो को पसंद करते हैं। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, सबकी परेशानियाँ दूर करे, आमीन। अब हम चेक करते हैं, ये देखिए बहुत अच्छे तरीके से ये हमारा जो शीरा तैयार हो रहा है। अब हम पानी में दोबारा इसको चेक करते हैं अब कि ये इसका दाना बना है या नहीं। ये देखिए जब इस तरीके से ये क्रिस्टलाइज हो, इस तरीके से बन जाए, इसका दाना जो है जम जाए, कैंडी की तरह चिपक जाए इसके साथ, तो देखिए अब आपके सामने है अच्छे तरीके से ये क्रिस्टल सा बन चुका है। तो देखिए अब ये बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको उतार लेंगे, लास्ट में एक चीज़ डालेंगे। ये देखिए मैं आपको क्लियर दिखा देती हूँ। अब इसके अंदर हम एक लेमन डालेंगे लास्ट में, हाफ़ लेमन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो फ्लेम बंद कर देंगे, अच्छे तरीके से इसको मिक्स करेंगे लास्ट में। ये देखिए इसका कलर भी देखिए कितना खूबसूरत कलर आया और इसकी खुशबू भी इतनी मज़े की आ रही है। लेमन के अंदर भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, क्योंकि बताने की ज़रूरत नहीं, सब बहन भाइयों को पता है लेमन में विटामिन सी, बहुत ज़्यादा विटामिन पाया जाता है। तो अब देखिए अच्छे तरीके से हमने इसको मिक्स कर लिया और आप लोग इसकी लुक देखें। अब इसको हम नीचे उतार लेंगे, बहुत ज़्यादा हमने इसको ठंडा नहीं करना। तो अगला स्टेप करते हैं, जल्दी से हम इसकी तैयारी करते हैं। अब हम लेंगे एक कोई से भी आप लोग प्लेट ले लें, बटर पेपर है तो वो ले लें। मेरे पास बटर पेपर नहीं था तो मैंने ले लिया है साफ़ कॉपी का पेपर है, ये देखिए नोटबुक का, बिल्कुल क्लीन नीट आपने लेना है। और अब हम करेंगे इसके अंदर इसकी कैंडीज़ बनाएंगे। देखिए इस तरीके से अब इसको हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिल्कुल हमने इसको ठंडा नहीं होने देना, थोड़ा सा ये देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरीके से आपने चम्मच की मदद से इसको इस तरीके से फैलाते जाना है। इसको
आप लोग कोई सी भी शेप दे सकते हैं। अभी क्योंकि ये बहुत गर्म है, इसको हम थोड़ा सा सेट करेंगे इस तरीके से। देखिए गरम गरम को आप लोग सेट कर लें। शेप की कोई टेंशन नहीं, शेप आप लोग इसकी कोई सी भी दे सकते हैं। थोड़ा सा अभी मेल्ट हो, क्योंकि ये मेल्ट है तो इसको हम थोड़ा सा सेट कर देंगे। आप लोग इस तरीके से 2 चम्मच की हेल्प से इसको कर सकते हैं। ये देखिए बस इस तरीके से हमने इसको मिक्स कर लेना है। तो देखिए अब इसको हम ठंडा कर लेंगे। मैं एक और प्लेट में, बड़ी प्लेट में इसको डालती हूँ एक और पेज पे। तो इसको हम ठंडा करने के लिए रख देंगे थोड़ी देर के बाद। अब चेक कर सकते हैं माशाल्लाह से हमारी जो कैंडीज़ अदरक वाली बन के तैयार हुई हैं वो बिल्कुल ठंडी हो चुकी हैं। अब इसको मैंने अच्छे तरीके से पेपर से उतार लिया था और एक प्लेट में रख दिया है। ये देखिए माशाल्लाह हमारी जो अदरक वाली कैंडीज़ है तैयार है। अब इसको कैसे हमने रखना है, आप लोग बटर पेपर में या किसी इस तरीके से पेज ले लें आप लोग कॉपी का। ये देखिए इस तरीके से आपने पेज को काट लेना है और इस तरीके से हमने इसको पेज के अंदर रख लेना है। बिल्कुल कैंडी की तरह आप लोग इसको लपेट कर रख लें। बड़ा पेज लें कोई थोड़ा सा, और बस ये देखिए कैंडी की तरह हमने इसको रखते जाना है सारे पेज के अंदर। अगर आपके पास बटर पेपर है तो सबसे बेस्ट है, क्योंकि उसके अंदर ये रखेंगे तो आपकी कैंडीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा मेल्ट भी नहीं होगी और ख़राब भी नहीं होगी, चिपकेगी भी नहीं। अगर ये पेपर पे चिपकेगी तो आपने हल्का सा पानी लगाकर इसको उतार लेना है, वो आसानी से पेज जो है उतर जाएगा। ये देखिए अब इस तरीके से मैंने आपको सारा तरीका बता दिया है। किसी खाली एयर टाइट बैग में या जार में रख के आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं, फिर ये आप लोग काफ़ी लंबे अरसे तक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आज की रेसिपी इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी, दुआ में याद रखिएगा। नई रेसिपी लेके दोबारा हाज़िर होंगी, इजाज़त चाहती हूँ, अल्लाह हाफिज़। तो माशाल्लाह से हमारी कैंडीज़ बिल्कुल तैयार है। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी, उम्मीद करती हूँ पसंद आएगी। ये देखिए माशाल्लाह आप लोग इस तरीके से ये चूस लें, खा लें, जैसे मर्ज़ी, बच्चों को भी दें, गले में ख़राश है तब भी आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो नई रेसिपी लेके दोबारा हाज़िर होंगी, इजाज़त चाहती हूँ, अल्लाह हाफिज़।